हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, जोहार, जय धर्मे। आज हम खांसी के लिए एक देसी दवा बनाने वाले हैं दोस्तों। देख सकते हैं आप, अमरूद का पत्ता से बनाने वाले हैं। तो सबसे पहले हम इसको तोड़ लेंगे। हम अमरूद का पत्ता को तोड़ लेंगे दोस्तों। नया पत्ता हो या पुराना पत्ता, कोई भी पत्ता ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बस देखना है कि इसमें ज़्यादा धूल वगैरह ना हो, साफ़ सुथरी हो। तो देख सकते हैं दोस्तों, हम लोग ले लिया पत्ता। इतने सारे पत्ते बहुत काफ़ी हैं दोस्तों। खांसी का काढ़ा तैयार करने के लिए आपको अमरूद का पत्ता लेना है और पानी लेना है। और अगर बहुत ज़्यादा ही खांसी है आपको, तो फिर उसमें अदरक, लौंग और गोल मिर्च ये सब वगैरह ऐड कर सकते हैं। और अगर आपका खांसी कम है दोस्तों, तो केवल पानी और अमरूद का पत्ता से ही ठीक हो जाएगा। दोस्तों देख लीजिए, हम यहाँ पे एक डेगची में पानी ले लिए हैं। अब इसको अच्छे से साफ़ करेंगे। पहले धो लेंगे पत्ता को। देख सकते हैं, अब ये पूरी तरह से साफ़ हो चुका है। अब इसको हम निकाल लेंगे और जो भी गंदा पानी है उसको फेंक देंगे। तो इसमें डाल देंगे और पीने के अनुसार इसमें हम पानी ऐड कर देंगे। जैसे हम लोग थोड़ा 3 आदमी हैं तो थोड़ा ज़्यादा पानी चाहिए, इसके लिए हम थोड़ा ज़्यादा पानी डालेंगे। एक आदमी लगभग 1 गिलास पी सकते हैं दोस्तों, 1 गिलास काफ़ी है। अब हम इसको बॉयल करेंगे। पानी को इसमें चढ़ा देंगे। अब ये बॉयल होने के लिए तैयार है। और जैसे ही बॉयल हो जाता है उसके बाद इसको देखते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों, हमारा काढ़ा तैयार हो चुका है। ये खौलने लगा है। जब खौलने लगा तो समझ जाइए कि ये तैयार हो चुका है। अब बस इसे हमें नीचे उतारना है। और इसे अच्छी तरह से साफ़ कपड़ा से या फिर कोई जाली वगैरह हो उससे छान लेना है। और फिर 1 गिलास सुबह और शाम लेना है दोस्तों। 2 से 3 दिनों में ही खांसी दूर हो जाती है दोस्तों। एक बार आपको ज़रूर फ़ायदा मिलेगा। तो ठीक है दोस्तों, फिर मिलते हैं दूसरा वीडियो में। बाय बाय।